चिरचटा या पुटकंडा का क्षार निकालने के लिए पुटकंडा के पौधों को जड़ से उखाड़ लें और धूप में सुखाकर किसी साफ लोहे आदि के थाल में जलाएं। राख ठंडी हो तो कांच या प्लास्टिक के डिब्बे में 7-8 गुना पानी में घोलकर 1-2 दिन रखें। राख नीचे बैठ जाए तो ऊपर से साफ घोल नितार लें। घोल को आग पर रखकर पानी उड़ा ले कि नीचे सफ़ेद चूर्ण रह जाए। उस चूर्ण को ठंडा होने पर प्लास्टिक या कांच की बोतल में ढककर रखें।